प्रीति, क्या हुआ? बहुत भयंकर चक्कर आ रहा है यार, पता नहीं क्या हो गया। दवा लेकर आओ ना। मोहिनी, जाओ पापा के लिए ऊपर से दवा लेके आओ। अरे मम्मी पापा को दवा की नहीं, नजर उतारने की जरूरत है। अंदर की नजर, बाहर की नजर, बाहर सारी बुरी लड़कियों की नजर। आप भी फूको। फूकने को नहीं, फूकने को कहा है। अच्छा बाबा। पापा आप बिल्कुल ठीक हो जाओगे, मैं नजर को बाहर फेंक के आती हूँ। ओ मेरा प्यारा बच्चा। अरे पापा छोड़ो नजर अभी हाथी में, नहीं तो वापस लग जाएगी। ओ ठीक है, जा जा जा। चाहेंगे तुमको जीवन से ज्यादा।